कि जिंदगी में मुश्किलें तमाम हैं, फिर भी इन होठों पे मुस्कान है। और अगर जीना ही है हर हाल में, तो फिर मुस्कुरा कर के जीने में ही क्या नुकसान है। मुस्कुराना भी तुझसे सीखा है कि जिंदगी में मुश्किलें तमाम हैं, फिर भी इन होठों पे मुस्कान है। और अगर जीना ही है हर हाल में, तो फिर मुस्कुरा कर के जीने में ही क्या नुकसान है। मुस्कुराना भी तुझसे सीखा है कि जिंदगी में मुश्किलें तमाम हैं, फिर भी इन होठों पे मुस्कान है। और अगर जीना ही है हर हाल में,